بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه أشرف الأنبياء والمرسلين أبي القاسم محمد الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين قال الله فيهم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم وَلَا تَقْتُلُوا النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ وَمَنْ قُتِلَ مَظْلُومًا فَقَدْ جَعَلْنَا لِوَلِيِّهِ سُلْطَانًا فَلَا يُسْرِف فِي الْقَتْلِ إِنَّهُ كَانَ مَنْصُورًا صلوات پڑھے محمد والے عزیزان گرامی، جس موضوع کا انتخاب کیا گیا ہے آج کے دن اور اس مہینے کے حوالے سے، وہ ہے امام حسین علیہ السلام اور امام مہدی علیہ السلام کا باہمی تعلق۔ لہٰذا اس مناسبت سے سب سے پہلے تو 3 شعبان میں مولا حسین کی ولادت باسعادت اور پھر علمدار کربلا حضرت عباس علیہ السلام کی ولادت، اور اس کے بعد ایک اور روایت کے مطابق 4th امام کی ولادت، اور اسی طرح سے 15 شعبان کی مناسبت سے امام زمان کی ولادت، اور اس کے علاوہ ماہ مبارک شعبان کی تمام خوشیوں کی مناسبت سے آپ کی سب کی خدمت میں تبریک عرض کرتا ہوں، اور اپنی طرف سے اور آپ سب کی جانب سے وقت کے امام کی خدمت میں بھی اس موقع پر تہنیت پیش کرتا ہوں، اور آپ سے عرض ہے کہ امام کی خدمت میں آج کے دن کی مبارکباد پیش کرنے کے لیے ایک بلند صلوات پڑھ لیجیے۔ عزیزان گرامی، کا ہم اثناشری کہلاتے ہیں، 12 امام کے ماننے والے ہیں، اور ان 12 اماموں کے بارے میں ہمارا کہنا، ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ یہ سب کے سب ایک اعتبار سے ایک ہی انداز کی طرح سے حجت ہیں، جس طرح سے رسالت مآب حجت ہیں، جس طرح سے امام اول حجت ہیں، اسی طرح سے تمام آئمہ اور پھر وقت کے امام بھی اسی طرح سے حجت ہیں۔ جیسا کہ روایات میں آپ پڑھتے ہیں اور مجالس میں بہت بار سنتے ہیں کہ کل نام محمد کا جو مطلب ہے وہ یہی حجت کے اعتبار سے ہے کہ یہ سب کے سب اسی طرح سے حجت ہیں جس طرح سے رسالت مآب حجت ہیں۔ تو حجت ہونے کے اعتبار سے سب برابر ہیں، لیکن ہمارے یہاں آپ جانتے ہیں کہ جس طرح سے امام اول کا تذکرہ ہوتا ہے، اور جس طرح سے 3rd امام کا تذکرہ ہوتا ہے، اور جس طرح سے امام زمانہ کا تذکرہ ہوتا ہے، اتنے عظیم الشان طریقے سے کسی اور امام کا اس طرح سے تذکرہ نہیں ہوتا۔ اور حقیقت یہ ہے کہ روایات کے اعتبار سے بھی ان 2 اماموں کا، یعنی آج کے دن کی ولادت کی مناسبت سے سید الشہداء اور نیمہ شعبان کی مناسبت سے امام زمانہ، ان 2 کے درمیان بھی عجیب تعلق ہے۔ روایات کی روح سے ان کے درمیان عجیب تعلق ہے، حتیٰ کہ واقعات اگر دیکھے جائیں تو واقعات کی روح سے بھی
इन दोनों इमामों के दरमियान अजीब ताल्लुक महसूस होता है। बाज़ उलमा के बारे में लिखा गया है कि एक शख्सियत जो बड़ी शख्सियतें काफ़ी दीन मुबीन इस्लाम और मज़हब तशैय की बड़े आयतुल्ला हैं, उनके बारे में कहा जाता है कि देखिए शख्सियत का फ़र्क होता है। जब शख्सियतें कोई ऐसी शख्सियत हो बुज़ुर्ग, जब वो मजलिस में शिरकत करेंगे तो सब लोग शिरकत करते हैं, वो भी अपने आप को दूसरों से बरतर नहीं समझते, लेकिन एक मुआशरती एहतराम होता है जिसकी वजह से वो एक दूसरे तरीके से शामिल हो रहे होते हैं। तो उलमा भी जब आपने देखा होगा कि जुलूस में या मजालिस में शिरकत करते हैं तो बेशक वो भी आज़ादार हुसैन होते हैं, लेकिन चूँकि एक माशरती उनका एक हलका होता है लिहाजा उनका अंदाज़ ज़रा मुख्तलिफ़ होता है। कहते हैं कि एक बड़े मशहूर व मारूफ़ आलिम दीन मरजे तकलीद वो इराक़ में एक मजलिस में जुलूस में शरीक हुए, और जुलूस में शरीक होने के बाद ज़ाहिर है कि उनके अतराफ़ में काफ़ी दूसरे उलमा भी थे, कुछ और लोग भी थे, और ये साथ साथ जा रहे थे। अचानक लोगों ने देखा कि दस्ते में ये साथ साथ जा रहे हैं, अचानक ये बेखुद हुए, और उस बेखुदी के आलम में इन्होंने एकदम से अपना जो आलिमाना लिबास था वो हटाया और फौरन हलके में शरीक होकर सीनाजनी करने लगे। खूब कुछ लोग उनको देखकर जो उनके साथ थे वो भी सीनाजनी में मसरूफ़ हो गए मौला हुसैन की, और कुछ लोग जो है उन्होंने इनको ज़रा घेर लिया कि ऐसा ना हो कि हुजूम में दस्ते में हैं, ऐसा ना हो कि ज़यीफ़ हैं गिर जाएं धक्का लग जाए, तो ज़रा उनको संभाल लिया। जब ये जुलूस का सिलसिला ख़त्म हुआ तो उनके इर्द गिर्द के जो बुज़ुर्ग उलमा थे उन्होंने आयतुल्ला से पूछा कि हुजूर ये हमने पहली बार देखा कि आप इस तरह से बेखुद हो गए और आपने अपनी मुआशरती हैसियत स्टेटस को भी बालाए ताक रखा और इस तरह से जुलूस में शामिल हो गए, ये इसका सबब क्या था, इसके पीछे राज क्या था? तो उन आलिम दीन ने कहा कि इस दस्ते के अंदर जब मैंने अपनी आँखों से देखा कि वक्त के इमाम इस दस्ते में शरीक हैं और मौला हुसैन की आज़ादारी के जुलूस में खुद बज़ात खुद बिनफ्स नफीस शरीक हैं, तो फिर मुझसे रहा नहीं गया और मैं भी इसमें शामिल हो गया। तो ये इमाम हुसैन के दरमियान और इमाम ज़माना के दरमियान एक खुसूसी राबिता है, रिवायात की रूह से भी है और वाक़ियात की रूह से भी। ये इनके दरमियान जो ये राबिता है, ये राबिता इस बात की गम्माजी कर रहा है कि इनके दरमियान इस राबते को समझने की ज़रूरत है कि इनके दरमियान इतना गहरा राबता किस एतबार से है। पहली बात तो मैं ये अर्ज़ करूँगा कि हम सब चाहते हैं कि अपने आप को इमाम ज़माने से नज़दीक कर लें। तो अपने आप को इमाम ज़माने से नज़दीक करना है तो हमें करना क्या चाहिए, हमें क्या करना चाहिए? देखिए एक अजीब व गरीब बात है, आपने सुनी भी होगी और इसको महसूस किया होगा कि ज़िंदगी के पूरे साल के हालात में जितने आमाल आते हैं उनमें से तकरीबन तमाम आमाल में, तकरीबन 100% ना सही, तकरीबन तमाम आमाल में हम देखते हैं कि हमें ये कहा जा रहा है कि सैयदुल शुहदा की ज़ियारत करें। आप देखिए ईदुल फितर हमारे पास आती है, सैयदुल शुहदा की ज़ियारत, ईदुल जुहा आती है, सैयदुल शुहदा की ज़ियारत, शबे कदर आती हैं, सैयदुल शुहदा की ज़ियारत। ये अजीब व गरीब बात क्या है कि हम किसी और इमाम की खुशी या गम मना रहे होते हैं या किसी और एतबार से अमल अंजाम दे रहे होते हैं, लेकिन उस मौके पर हमसे ये कहा जा रहा होता है कि तुम सैयदुल शुहदा की ज़ियारत करो। क्या इसके पीछे कोई राज है या बस ये ऐसे ही है? ज़ाहिर है कि हमारे शरी अहकाम ऐसे ही नहीं होते हैं, इनके पीछे राज होता है, और उलमा कहते हैं कि अहकाम के पीछे कुछ मसाले हों, कुछ मसलहतें होती हैं। कभी ऐसा नहीं होता कि जो काम वाजिब या मुस्तहब है उसके पीछे कोई मसलहत ना हो, ऐसा हो नहीं सकता कि जो काम हराम या मकरूह है उसके पीछे कोई मफसदा ना हो, यकीनन कोई ना कोई ख़राबी है जिसकी बुनियाद पर इसको वाजिब या मुस्तहब करार दिया जा रहा है और जो ख़राबियाँ हैं उसकी खातिर हराम या मकरूह करार दिया जा रहा है, तो यकीनन इसके पीछे कोई ना कोई फ़लसफ़ा है। तो अगर हमसे ये कहा जा रहा है कि तुम आइम्मा की
विलादत और शहादत के मौके पर या खुशी व गमी के मौके पर सैयदुश्शुहदा की ज़्यारत करो, तो यकीनन उस इमाम के और उस ज़्यारत के दरमियान यकीनन कोई राबता ऐसा है, उस दिन के और उस इमाम के दरमियान यकीनन कोई राबता ऐसा है जिसकी बुनियाद पर सैयदुश्शुहदा की ज़्यारत करने का हुक्म दिया जा रहा है। जिसकी एक मिसाल हम फ़र्ज़ कर लेते हैं, ले लेते हैं ईद क़ुरबान को, कि क़ुरबानी ईद क़ुरबान का जो मकसद है वो याद मनाना है जनाब इब्राहिम और जनाब इस्माइल की क़ुरबानी की याद मनाना है। लेकिन इसी यादगार के मौके पर हमसे कहा जा रहा है कि इमाम हुसैन को भी याद करो, तो आखिर इसके पीछे कोई फ़लसफ़ा होना चाहिए। अगर हम ईद उल फ़ित्र के मौके पर ज़्यारत कर रहे हैं तो ईद उल फ़ित्र है हमारे एक महीने की मेहनतों के लिए एक तोहफ़े के तौर पर है कि तुमने एक महीना अपने आप को खुदा से नज़दीक किया है, तो अब ये दिन तुम्हारे लिए खुशी का दिन मुकर्रर किया जा रहा है, इस दिन ईद मनाओ। तो जब उस दिन ईद मना रहे हैं तो हमसे कहा जा रहा है कि अब ये जो तुम्हें खुशी एक महीने की नफ्स के तज़किए के बाद ईद का दिन दिया जा रहा है, यहाँ पे भी तुम सैयदुश्शुहदा को ना भूलो, इस दिन भी उनकी ज़्यारत से इस्तिफादा फरमाओ। तो ये क्या चीज़ है? तो ऐसा महसूस होता है कि दीन इस्लाम में जो जो अहम दिन हैं, दीन इस्लाम की खातिर जिन जिन अफराद ने क़ुरबानियाँ दी हैं, चाहे वो जनाब इब्राहिम और जनाब इस्माइल हों जो कि रसूल पाक से बहुत पहले गुजरे हैं लेकिन परवरदिगार आलम ने उन्हें भी मुस्लिमीन करार दिया है, और चाहे वो बाद के वाक़यात हों, हर जगह पर इमाम हुसैन को याद करने से शायद महसूस ये होता हो कि दीन इस्लाम को, जनाब इब्राहिम को, जनाब इस्माइल की क़ुरबानियों को याद जो आज हम रखे हुए हैं उसकी वजह यह है कि इमाम हुसैन ने क़ुरबानी दी है। अगर ये सैयदुश्शुहदा क़ुरबानियाँ ना देते तो ना ईद क़ुरबान बाकी रहती, ना याद इब्राहिम और इस्माइल बाकी रहती, और ना ये रोज़े बाकी रहते, और ना ईद उल फ़ित्र बाकी रहती। और इसके लिए भी एक हमारे पास वाक़या मिलता है कि सैयद बहरुल उलूम का ग़ालिबन वाक़या है, सैयद बहरुल उलूम हमारे बुज़ुर्ग उलमा में से गुज़रे हैं और बड़े वाक़यात हैं उनके इमाम ज़माना के हवाले से। एक वाक़या ये है कि वो ये कह रहे थे कि मैं एक दफ़ा मस्जिद की तरफ जा रहा था, तो ग़ालिबन मस्जिद सहला, तो रास्ते में मेरे जहन में ये ख़्याल आ रहा था, गर्दिश कर रहा था कि आखिर ये जो रिवायात हैं कि इमाम हुसैन की खातिर ज़्यारत के लिए जो एक कदम उठाए उस पर इतना सवाब है, एक ज़्यारत कर ले उसका इतना सवाब है, उम्रों का सवाब, हज का सवाब, गुनाहों की मगफ़रत, आँखों से आंसू बह जाए गुनाहों की मगफ़रत, आखिर इसमें राज क्या है? क्या ऐसा हो सकता है कि इस अमल के एवज़ में, ज़्यारत इमाम हुसैन के एवज़ में परवरदिगार आलम इतना कुछ बख्श दे? मेरे जहन में ये एक सवाल मुसलसल गर्दिश कर रहा था, मैं सोचता हुआ जा रहा था, रास्ते में मुझे एक अरब मिला और अरब ने मुझसे कहा कि शेख कुछ सोच में मसरूफ़ हो, कोई ख़्याल तुम्हारे जहन में आ रहा है, खैरियत है, बताओ, शायद मैं कुछ तुम्हारी मदद कर सकूँ। उसने भी सोचा कि शायद कोई बड़ी शख्सियत है, चलो मैं अपना मसला पेश करता हूँ। उनके जहन में ख्याल आया, उन्होंने मसला पेश किया कि मेरे जहन में ये बात आ रही है, तो कहा कि इसमें कौन सी हैरत की बात है, इसमें कौन सी हैरत की बात है? तो कहा कि मुझे तो थोड़ा सा इसमें सवाल महसूस हो रहा है, मुझे जवाब चाहिए इसका। तो कहा ठीक है, मैं तुम्हें एक मिसाल देता हूँ। अब ये चले चले जा रहे हैं मस्जिद की तरफ, रास्ते में गुफ्तगू हो रही है। सैयद बहरुल उलूम कहते हैं कि उन्होंने मुझे एक मिसाल दी, कहने लगे एक बादशाह फ़र्ज़ करो कि अपने दरबारियों के साथ कहीं शिकार के लिए गया, अपने साथियों से बिछड़ गया और घूमते घूमते भटकते भटकते एक खेमे में पहुंचा, वहाँ पे एक बुढ़िया थी, और जब उस बुढ़िया के पास पहुंचा उसने कहा मुझे शदीद प्यास लग रही है, बहुत परेशान हूँ, कुछ मुझे खाने पीने को चाहिए। तो उसके पास कुछ नहीं था, उसने उठा के बकरी का दूध दिया और उसी को काट के उसने उसको खिला दिया। खूब जब उन्होंने उस बुढ़िया ने ये दूध पिलाया और बकरी काट के खिलाई, बादशाह उसके बाद अपने दरबार वापस आ गया दूसरे दिन, और उसने दरबारियों को बुलाया और कहा कि देखो इस तरह से मेरे साथ हुआ और एक बुढ़िया ने इस तरह से मेरी पजीराई की, अब मैं ज़िंदा बच के वापस आ गया, तो अब मैं चाहता हूँ कि उसको कुछ दूँ, बताओ क्या दूँ। तो किसी ने कहा कि
उसने एक बकरी आपके लिए कुर्बान की, आप ऐसा कीजिए कि 100 बकरियाँ दे दीजिए, इतने पैसे दे दीजिए, ये कर दीजिए, वो कर दीजिए, हो जाएगा, बहुत है। तो बादशाह ने कहा कि नहीं, इनमें से कोई बात भी दुरुस्त नहीं है। तो फिर कहा मैं इसको कितना भी दे दूँ इसका हक अदा नहीं हो सकता, क्यों? इसके पास जो कुछ था इसने दे दिया, इसके पास जो कुछ था इसने दे दिया, और जबकि मैं अगर 100 बकरियां इसे दूं तो ये मेरे पास जो कुछ मिलकियत है उसके मुकाबले में कुछ भी नहीं है। तो कहा जब एक बादशाह एक बुढ़िया के साथ इस तरह का तर्ज़ अमल रखता है और ये सोच रखता है, तो जिस सैयद शहदा ने दीन इस्लाम को, दीन खुदा को बचाने के लिए अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया, अगर खुदा जो कुछ रिवायात में है, जो आप जिसके बारे में आपके जहन में ये शुबहा पैदा हो रहा है, ये सवाल पैदा हो रहा है कि एक ज़ियारत के अवज़ इतना कुछ मिल जाएगा, तो अगर उस मानने वाले को उस इमाम की वजह से जिसने इतनी कुर्बानियाँ दी हैं परवरदिगार आलम ये सब दे देता है, तो इसमें ताज्जुब की कौन सी बात है? तो इस हवाले से देखा जाए तो सैयदुश्शहदा की ज़ात और इमाम ज़माने की ज़ात के दरमियान एक अजीब ताल्लुक़ महसूस होता है कि अगर सैयदुश्शहदा के हवाले से रिवायात की रूह से अगर किसी आलिम दीन के जहन में कोई ख्याल पैदा होता है तो इमाम ज़माना ख़ुद तशरीफ़ लाकर उस शुबहे को दूर फरमाते हैं। सैयद महदी बहरुल उलूम कहते हैं कि ये ख्याल आया, ये जवाब सुना तो मैं हैरान हो गया और सोचने लगा, थोड़ी देर बाद मैंने पलट के देखा तो उस शख्स का कहीं नामो निशान भी नहीं था। तो इससे मुझे अंदाज़ा हुआ कि ये जवाब किसी शख्सियत ने मुझे दिया है ताकि मेरे जहन से ये शुबहा दूर हो जाए। तो इन दोनों इमामों के दरमियान एक ताल्लुक बहुत गहरा नज़र आता है। मैं चंद रिवायत आपकी खिदमत में पेश करता हूँ जिससे अंदाज़ा होगा कि मौला हुसैन ने अपने ज़माने में भी इमाम ज़माना के लिए किस तरह की रिवायतें बयान फरमाई हैं, और ख़ुद इमाम ज़माना ने इमाम हुसैन की शहादत के यानी सन 61 हिजरी के कई साल बाद, तो आपकी विलादत हुई और उसके पता नहीं कितने साल बाद ये रिवायतें आपने बयान फरमाई हैं। चंद रिवायतें आपकी खिदमत पेश करता हूँ, एक सलवात पढ़ लीजिएगा मोहम्मद वाले। देखिए ऐसा गिरामी, एक तो जिस आयत करीमा की तलावत का शरफ़ हासिल किया गया उस हवाले से एक रिवायत आपकी खिदमत पेश करूँ, उसके बाद आगे बढ़ता हूँ। जिस आयत करीमा को पेश किया गया उसमें कुछ इस तरह से है कि वला तक्तुल नफ्स अल्लती हर्रमल्लाहु इल्ला बिलहक, किसी नफ्स को ना हक कत्ल ना करो जिसको अल्लाह ने मोहतरम करार दिया है, ना हक कत्ल ना करो। वमन कोतला मवलूमन, और अगर कोई मजलूम कत्ल हो जाए, फ़कत जालना ले वली ही सुल्ताना, तो हमने उसके वली के लिए सल्तनत करार दी है, गलबा करार दिया है, उसको इख्तियार दिया है। फ़ला युसरफ़िल कत्ल, उसे कत्ल में इसराफ़ नहीं करना चाहिए, ज़्यादती नहीं करनी चाहिए। इन्नहु काना मंसूरा, उस वली की नुसरत की जाएगी, वो मंसूर साबित होगा। यानी ये सूरह बनी इसराइल में आयत मौजूद है। इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम के हवाले से सलाम इब्ने मुस्तनीर कहता है कि मैंने पांचवें इमाम से पूछा कि इससे क्या मुराद है, तो इमाम ने फरमाया कि इससे मुराद वो जो शख्सियत मजलूम कत्ल की गई है उससे मुराद है हुसैन इब्ने अली, मौला हुसैन इससे मुराद हैं। और जो शख्स जिसको वली कहा गया है कि हमने उसके वली के लिए सल्तनत और गलबा और इख्तियार रखा है, उस वली से मुराद है इमाम ज़माना। इमाम ज़माना वो यानी इसमें कोई शक नहीं है कि उस ज़माने में जब मौला की शहादत हुई है तो वली जो थे वो चौथे इमाम थे, लेकिन ख़ुद इमाम वक्त के इमाम के अहम कामों में से एक काम यह है कि वो मुंतकी में करबला हैं, उन्हें करबला का इंतकाम लेना, यानी करबला का इंतकाम लेना समझ लीजिए कि एक किस्म का कर्ज़ है जो बिलाखिर उतरना है। यानी वक्त के इमाम आकर इस मामले को हल करेंगे, क्योंकि उन्हें अदल व इंसाफ से दुनिया को भर देना है। तो लगता ऐसा है कि उस अदल व इंसाफ में सिर्फ उस ज़माने का अदल व इंसाफ शामिल नहीं है कि जब इमाम तशरीफ़ लाएंगे, बल्कि अगर पुराने कोई हिसाब बाकी हैं जिनमें से अहम तरीन हिसाब मौला हुसैन की शहादत का हिसाब है, तो इस हिसाब को भी इमाम
उस वक्त साफ़ करेंगे और उस जुल्म का बदला इमाम अपनी आमद के बाद लेंगे। तो पांचवें इमाम फरमाते हैं कि इसमें वली से मुराद जिसको इख्तियार हासिल होगा, जिसको सल्तनत हासिल होगी और जिसको मंसूर कहा गया है, यानी उसकी नुसरत वाक़ होगी, उसकी नुसरत की जाएगी परवरदिगार आलम की जानिब से, उससे मुराद है इमाम ज़माना। आपकी खिदमत में एक रिवायत का तर्जुमा अर्ज़ करता हूँ। इमाम मेहदी इस तरह से फरमाते हैं कि ए हुसैन आप रसूल खुदा के फ़र्जंद हैं, आप कुरान की सनद हैं, आप उम्मत के लिए बाजू थे, खुदा की इताअत में जद्दोजहद करने वाले हम गिनते रहते हैं। आप रसूल खुदा के फ़र्जंद, यानी सबसे पहली खासियत जो खुद इमाम हुसैन भी करबला में बार बार फरमाते रहे कि मुझे जानते हो मैं कौन हूँ, मुझे पहचान लो मैं कौन हूँ, मैं रसूल का नवासा और जहरा का बेटा हूँ, बार बार अपना तारुफ कराते रहे। इमाम ज़माना भी तारुफ करवा रहे हैं कि ए हुसैन आप रसूलुल्लाह के फ़र्जंद हैं, कुरान की सनद है, यानी कुरान के लिए अगर कोई पुश्त पनाह चाहिए तो वो आपकी ज़ात है, नंबर दो। नंबर तीन, आप उम्मत के लिए बाजू थे, बाजुओं से हिफाजत होती है, बाजू सहारा बनते हैं, तो उम्मत के लिए सहारा और हिफाजत इमाम हुसैन की ज़ात है। खुद शहीद हो गए हैं लेकिन उम्मत को हमेशा के लिए बचा गए। और फिर फरमाते हैं खुदा की इताअत में आपने जद्दोजहद की, आप जद्दोजहद करने वाले हैं, अहदो पैमान की हिफाजत करने वाले हैं, यानी आपने अपनी ज़िंदगी जद्दोजहद में गुजार दी, और वो जद्दोजहद भी अपने मालो दौलत और ज़िंदगी गुजारने के लिए नहीं थी बल्कि दीन इस्लाम को बचाने के लिए। आपकी रुकू और सजदे तवील होते थे, आप आह भरते थे जिस तरह से कोई रंज व मेहन में मुबतला शख्स आह भरता है। लेकिन ये आह भरते थे किस बात पे आह भरते थे, यानी इमाम गालिबन ये फरमाना चाहते हैं कि आह भरते थे यानी आप दीन इस्लाम उस वक्त जिन हालात में गुजर रहा था उसकी हालत को देखकर आह भरते थे, दुख का इजहार करते थे कि ये क्या हो रहा है। खुद मौला ने फरमाया कि ये क्या हो रहा है कि वाजिबात पर अमल नहीं हो रहा, मुहर्रमात से लोग बच नहीं रहे, ये दीन कहाँ पर जा रहा है। और ऐसे मौके पर उलमा से ख़िताब करते हुए कहा कि आप लोगों में से कोई उठता क्यों नहीं है, जानते हो कि सब ये बिदअतें फैल रही है लेकिन कोई इसको रोकने वाला नहीं, ऐसा क्यों है। इमाम बहुत सख्ती दिखाई है इमाम ने इस मामले में, और बड़े सख्त जुमलात फरमाए मीना में, खुतबा मीना इमाम हुसैन का बड़ा मशहूर मारूफ खुतबा है, जो आपने इस वाक़े से यानी सन 61 हिजरी से पहले मीना के मौके पर बयान फरमाया था। आप दुनिया में जाहिद व पारसा थे, यानी एक और सिफत जो इमाम ज़माना ने मौला हुसैन की फरमाई, क्योंकि आप दुनिया में जाहिद व पारसा थे उस शख्स के जोहद की मानिंद जो दुनिया से रखते सफ़र बांध चुका हो, यानी आप इतने जाहिद थे कि अब आपको दुनिया से मतलब नहीं था, आप इस दुनिया से बिल्कुल इस तरह से थे कि अब जाना है पर अब यहाँ रुकना नहीं है, जब किसी शहर में रुकना ना हो, किसी घर में रुकना ना हो, सामान बंधा हुआ हो, तो फिर बस इंसान घड़ियाँ गिन रहा होता है कि जैसे ही मेरा वक्त आए तो मैं सामान्य सफ़र तो तैयार है, फौरन यहाँ से रवाना हो जाऊँ। आप इतने जाहिद थे कि अब आपको इस घर के मामलात से कोई मतलब नहीं था, इन मानों में कि अब यहाँ से आप जाना चाह रहे थे, जाने की तैयारी में थे, इस हद तक आप तैयार थे, और आप वहशत आमेज़ निगाहों से इसकी तरफ देखा करते थे, यानी आप आगे जाने के लिए बेचैन थे और अब यहाँ से आपका दिल उठ चुका था। तो उलमा कहते हैं कि इस मुख्तसर इबारत के अंदर इमाम ज़माना ने इमाम हुसैन के लिए 10 खसूसियात का तस्करा किया है जिसको मैंने आपकी खिदमत में बयान किया। तो इमाम ज़माना इमाम हुसैन को याद करते हैं और इमाम हुसैन किस तरह से इमाम ज़माना को याद करते हैं। देखिए एक जगह इरशाद फरमाते हैं इमाम हुसैन, आप फरमाते हैं कि साहिबुल अमर की दो गीबतें हैं, दो जगह वो आप गायब होंगे, दो गायबतें हैं, वो कौन कौन सी गायबतें, उनमें से एक इस कदर तवील होगी कि कुछ लोग बोल उठेंगे कि अब मेहदी को नहीं आना, मेहदी मर चुका है, यानी इस कदर लोग बेचैन हो जाएंगे, इस तरह से लोग अपने आप को बेयार और मददगार और बेकस समझना शुरू कर देंगे कि शायद एक बार ये कहना शुरू कर दें कि नहीं मेहदी है ही नहीं, अगर होते तो अब आ जाते। कुछ लोग कहेंगे वो मारे गए हैं, ये इमाम हुसैन फरमा रहे हैं, कुछ लोग कहेंगे वो जा चुके हैं,
उनके दोस्तों वगैरह में से कोई भी उनकी इकामतगाह से वाकिफ़ नहीं होगा सिवाय उस खिदमत गुजार के जो उनके उमूर के निमटाने का ज़िम्मेदार है। लेकिन कुछ लोग हैं जो आपके ठिकाने को जानते होंगे और वो आपके हकीकत में खिदमत गुजार हैं। इसी तरह से आप एक और वाक़े में फरमाते हैं, एक और रिवायत में, कि ये इमाम यानी आखिरी इमाम एक ऐसी उनके लिए एक ऐसी गैबत होगी जिसकी वजह से कुछ ग्रोह दीन से फिर जाएंगे और कुछ ग्रोह अपने दीन पर पाबंद रहेंगे। कुछ ग्रोह अपने दीन को छोड़ देंगे और कुछ ग्रोह पाबंद रहेंगे, यानी इस कदर लंबी ये गैबत होगी कि कुछ लोग घबरा के कहेंगे कि पता नहीं इमाम हैं भी या नहीं। और ऐसे मौके पर इसीलिए कहा जाता है कि ये 15 शाबान आमाल इमाम ज़मानों को मुसलसल याद करता रहा जाए ताकि वो दिल से उनकी याद कमज़ोर ना हो जाए कहीं, क्योंकि आपको मालूम है कि कुछ ग्रोह ऐसे हैं कि जो पहले हमारे साथ थे लेकिन अब वो टूट चुके हैं। हमारे सामने ऐसे लोग मौजूद हैं कि जिन्होंने अपने अलग इमाम बना लिए, अपने अलग लीडर्स बना लिए, ऐसे लोग हैं। इमाम से राबता टूटा और टूटने के बाद वो यहाँ तक पहुँचे कि वो बिल्कुल ही इमाम को भूलने लगे, लिहाजा इमाम के साथ राबता रखना बहुत ज़रूरी है। ये वादा कब पूरा होगा? अगर तुम सच्चे हो। जो लोग इन तकालीफ और अजियतों पर सब्र करेंगे वो उन लोगों की तरह होंगे जिन्होंने तलवार उठाई हो और रसूल अकरम के साथ जहाद कर रहे हो। अब जो यहाँ पर कायम रहा गैबत के दौर में, जो कायम रहा, जो इस सोच पे बाकी रहा कि नहीं इमाम आएंगे और मुझे उनका इंतज़ार करना है, वो ऐसा ही है कि जिससे उसने रसूल के ज़माने में तलवार उठा के जहाद की। आप देखें कि इस वक्त कितनी मुश्किलात हैं, हर रोज़ किसी एक शहीद का सुनने में आता है, अगर चंद दिन गुजर जाएँ तो चंद एक शहीद का की खबर सुनने में आ जाती है। बहुत सख्त मामलात हैं, बहुत सख्ती है इस दौर में। लेकिन इस सख्ती के बावजूद जो लोग अभी तक इस बात पर कायम व दायम है कि जितनी भी सख्तियाँ आ जाएं हम फिर भी इस राह को छोड़ेंगे नहीं, इस राह से पीछे नहीं हटेंगे, तो वो ऐसे ही है कि जो वाकई इस दौर में जहाद कर रहा हो, जो इस दौर में इस ये महसूस कर रहा है कि नहीं अगर किसी और दौर में जुलूस में जाना मुस्तहब था तो अब इस दौर में जुलूस में जाना और ज़्यादा ज़रूरी हो गया है, अगर किसी दौर में अगर मुस्तहब भी था तो अब तो उसके अंदर मामलात लुजूम की हद तक पहुंच गए, वजूब की हद तक पहुंच गए, लोग अपने अंदर ये महसूस करते हैं। मैं इसको वजूब शरई में बात नहीं करना चाहूँगा बल्कि इस बात को हम महसूस करेंगे कि कौम की बका इसमें है कि लोग इसके अंदर और मज़ीद शिरकत करें। और अल्हम्दुलिल्लाह देखा आप लोगों ने कि जितनी शहादतें बढ़ी हैं जुलूस में तादाद कम होने के बजाय और इजाफा ही हुआ। ये इस बात की अलामत है कि कौम घबराई नहीं है इन बातों से, उसने अपनी सिक्योरिटी को मज़बूत ज़रूर किया है लेकिन सिक्योरिटी को मज़बूत करने का मतलब खौफ नहीं है बल्कि एहतियात है। खौफ का मतलब ये होता है कि इन मामलों से लोग पीछे हट जाते, दूर हट जाते, अल्हम्दुलिल्लाह अब तक ऐसा नहीं हुआ है। लेकिन इस बात की कमी नहीं होनी चाहिए कि अब जब हमारे सामने माह शाबान मौजूद है, आगे नीमा शाबान आ रहा है, तो इमाम के साथ राबता बढ़ना चाहिए, इमाम के साथ राबता मजबूत होना चाहिए। अब ये जो वक्त आया है, अगर इमाम के साथ यानी हमें हम इमाम को ये बताएं कि मौला अगर आप नहीं हैं तो वाकई हम दुख के अंदर डूबे हुए हैं, अगर हमारा बच्चा कोई गुम हो जाता है हम घबराहट के साथ उसको ढूँढ रहे होते हैं, हमें रात को नींद नहीं आ रही होती, मौला आप नहीं हैं तो आपकी याद में इस तरह से परेशान है जिस तरह से कोई माँ अपने औलाद के लिए परेशान होती है। एक सलवात पढ़ लीजिएगा मोहम्मद आल। और अज़ीज़ाने गिरामी, इमाम का जो ताल्लुक़ है इमाम हुसैन से, उस हवाले से अर्ज़ कर दूँ कि इमाम का ताल्लुक़ सिर्फ इमाम हुसैन से नहीं है बल्कि इमाम ज़माना का बहुत गहरा ताल्लुक़ हत्ता कि बीबी ज़ैनब से भी है। एक रिवायत एक वाक़या में देख रहा था, उस वाक़े में एक शख्स ये कहता है कि वो कतीफ़ से चला, कतीफ़ वो इलाका है जो सऊदी अरब का इस वक्त हिस्सा है और वहाँ पे शियों की बहुत बड़ी तादाद मुकीम है, शिया इलाका है बेसिकली। तो कहने एक उस ज़माने में, पुराने ज़माने में कतीफ़ से एक शिया निकला ज़ियारत के लिए, इमाम रज़ा की ज़ियारत करने के लिए निकला, रास्ता गुम हो गया, पैसा खर्च हो गया
उसकी समझ में नहीं आ रहा कि अब मैं जाऊँ किस तरफ से, पैसे भी ख़त्म हो गए, रास्ता भी गुम हो गया, परेशान। इसी परेशानी के आलम में उससे एक दफ़ा एक शख्स नज़र आता है और उन्हें कुछ रकम देता है और कहता है कि तुम यहाँ से इस रास्ते पे चलो, ये रकम मैं तुम्हें दे रहा हूँ, रास्ते में खाते पीते हुए जाना, सामर्रा पहुँच जाओगे, इस रकम में इंशाल्लाह इराक पहुँच जाओगे। जब इराक पहुँचो तो वहाँ बहरुल उलूम के पास जाना और कहना कि सैयद मेहदी ने मुझे भेजा है और कहा है कि हमारा कुछ माल तुम्हारे पास रखा हुआ है, उसमें से मुझे इतने पैसे दे दो कि मैं मशहद पहुँच जाऊँ ज़्यारत के लिए। कहते हैं कि अगर मैं वहाँ जाके कहूँगा कि मुझे सैयद मेहदी ने भेजा है तो कहता है भाई कोई निशानी है तुम्हारे पास, कोई बात है, हम कैसे मान लें कि आपको किसी ने भेजा है। कहा कि ठीक है, अगर वो ये पूछे तो उनसे कहना कि पिछले साल तुम यानी बहरुल उलूम फलां आलिम दीन के साथ बीबी ज़ैनब के रोज़े पे गए थे ज़ियारत के लिए और वहाँ पर तुमने देखा कि रश की वजह से लोगों ने सहन में कचरा वचरा बहुत फेंका हुआ था, बहुत कूड़ा करकट नज़र आ रहा था और तुमने अपनी अबा उतारी थी और ज़मीन पे झाड़ू लगाकर कचरे को एक तरफ किया था और वो दूसरे आलिम दीन जो तुम्हारे साथ थे उन्होंने वो कचरा समेट कर रोज़े से बाहर रखा था। बोलना कि सैयद मेहदी उस वक्त वहीं पर थे। वो शख्स वहाँ पर पहुँचा और जाकर बताया कि मुझे इस तरह से एक आदमी मिला है रास्ते में, उसने मुझसे कहा है कि बहरुल उलूम से आके कह दो कि इतने पैसे दे दे, ज़ियारत के लिए जाना है। अच्छा निशानी क्या है? निशानी बताई तो एक दफ़ा वो बहरुल उलूम उठते हैं और इस कतीफ़ी शिया को आगोश में लेकर उसकी आँखों का बोसा लेते हैं और कहा तुम्हें मालूम है कि तुमने किसकी ज़ियारत की है? या तुमने वक्त के इमाम की ज़ियारत की है, उसने तुम्हें मेरे पास भेजा है, उनका माल रखा हुआ है, वो उसमें से मुझे तुम्हें देना है। वाक़या आगे चलता है, वो शख्स वहाँ से पैसे लेके मशहद गया। वापसी पे वो जो दूसरे आलिम दीन थे ईरान में रहते थे उनके पास गया, उनसे मुलाकात हुई, उनसे कहा कि इसी तरह वाक़या हुआ था और आप दोनों वहाँ पर मौजूद थे और मुझे इसी तरह से ये बशारत हुई और मैं यहाँ पर पहुँचा हूँ। एक दफ़ा वो आलिम दीन खड़े हुए, इनको आगोश में लिया, चूमा, बोसा दिया, उसके बाद रोने लगे। आप क्यों रोते हैं? कहा मुझे अफसोस इस बात पर हो रहा है कि मौला ने इस खिदमत के लिए मेरा इंतखाब क्यों नहीं किया। एक एक मुलाजिम को कोई हुक्म देना, कोई काम देना, बाज़ औक़ात उस वफ़ादार मुलाजिम के लिए एक इफ्तिखार का बाइस बन जाता है, खुशी का बाइस बन जाता है कि मेरे आका ने मुझे कोई हुक्म तो दिया, कोई काम दिया जिसको मैं मुझे इस लायक समझा कि मैं काम करूं। तो वो आलिम दीन कहते हैं कि इमाम ने इस काम के लिए मुझ जैसे इंसान को इंतखाब क्यों नहीं किया। तो इज़ान गिरामी अर्ज़ ये करना चाहता हूँ कि इमाम ज़माना का रबता सिर्फ मौला हुसैन से नहीं बल्कि बीबी ज़ैनब से ही बहुत पुख्ता है। हत्ता कि आपकी खिदमत में अर्ज़ किया कि आप ज़ियारत के लिए भी जाते रहते हैं और यहीं पर आपने इन दो हज़रात को बीबी की खिदमत करते हुए इस तरह से देखा था कि एक आलिम दीन झाड़ू दे रहे थे, दूसरा आलिम दीन उस कूड़े को उठाकर बाहर फेंक रहे थे। बल्कि एक और बात अर्ज़ कर दूं कि इमाम ज़माने के बारे में एक इस तरह से रिवायत मिलती है, वाक़या है कि इमाम एक शख्स कहता है कि मैंने ख्वाब में इमाम को देखा, मैंने देखा कि इमाम बड़े बेचैन हैं, बड़े बेचैन हैं इमाम। तो मैंने उनसे पूछा कि मौला आप इतने बेचैन क्यों हैं, इतने मुस्तरब, इतने परेशान, वजह क्या है? इमाम ने कहा, मैं पहले एक बात अर्ज़ कर दूं उस वाक्य को मुकम्मल करने से पहले, कि बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की वफ़ात जो है वो तारीख में 15 रजब मिलती है। 15 रजब, 15 रजब को आमतौर पे छठे इमाम की शहादत का दिन मनाया जाता है, वो भी रिवायतों के हवाले से है। 15 शव्वाल भी है, 25 शव्वाल भी है, 3 तारीख़ें हैं जो छठे इमाम की शहादत के अतबार से तारीखों में मिलती हैं।
15 रजब जो है वो बीबी ज़ैनब के हवाले से किताबों में मिलती है। अलबत्ता बीबी ज़ैनब के हवाले से एक और इस तरह से वाक़या तारीख़ मिलती है, उसमें ये नहीं लिखा हुआ है कि 15 रजब, उसमें इस तरह से लिखा हुआ है कि मदीना जब कर वापस आया है काफ़िला, तो मदीना आने के 3 या 4 महीने बाद बीबी उम्मे कुलसुम की वफ़ात हुई है और उनके 80 दिन के बाद बीबी ज़ैनब की वफ़ात हुई है। इस तरह से डेट नहीं है बल्कि मुद्दत बयान की गई है, लेकिन जो डेट तारीख़ में मिलती है वह 15 रजब। अलबत्ता हमारे यहाँ ज़िलहज में मनाई जाती है, एक तारीख आई है बाज़ कैलेंडरों में, मैंने कई किताबों को देखा किसी में वो तारीख़ मुझे नहीं मिली, अलबत्ता 15 रजब की तारीख़ जो है वो मिली बीबी ज़ैनब की वफ़ात के हवाले से। और ख़ुद बीबी ज़ैनब के रोज़े पर भी 15 रजब को ही आपकी वफ़ात का दिन मनाया जाता है और मजलिस वगैरह मुनक्किद होती है। खूब अर्ज़ कर रहा था कि एक शख्स ने इमाम को ख्वाब में देखा, बड़े बेचैन थे, तो कहा कि मौला ये आप इतनी बेचैन क्यों हैं, इतने परेशान क्यों हैं, इसकी वजह क्या है? तो इमाम ने कहा कि मैं अभी अभी आसमानों से आ रहा हूँ, मैं अभी अभी आसमानों से आ रहा हूँ। मौला आसमानों से आने की वजह क्या है? तो उस शख्स ने जब पूछा तो इमाम ने बताया कि हर साल जब मेरी फूफी ज़ैनब की वफ़ात का दिन आता है तो आसमानों पर मजलिस मुनक़िद होती है और उस मजलिस में फ़रिश्ते इतना ज़ारो क़तार गिरिया करते हैं, इतना गिरिया करते हैं कि हर साल मुझे जाकर उनको दिलासा देना पड़ता है, उनको ताज़ियत करनी पड़ती है, उनकी हिम्मत बंधानी पड़ती है, उनको तसल्ली देनी पड़ती है, तब जाके उनका गिरिया कम होता है। और हर साल मैं वहाँ जाता हूँ और इस वक्त मैं फ़रिश्तों को ही ताज़ियत तसल्ली देकर ज़मीन पर आया हूँ। सलवात पढ़ लीजिएगा मोहम्मद आलम। बस ऐज़ान गिरामी यही अर्ज़ करना था आपकी खिदमत में कि इमाम में ज़माना और इमाम हुसैन के दरमियान एक इंतहाई गहरा राबता मौजूद है और जिस तरह से इमाम हुसैन के असहाब मखसूस थे, इमाम हुसैन के असहाब जो करबला में इमाम के काम आए मखसूस थे, इसी तरह से इमाम ज़माना का साथ देने वाले असहाब भी मखसूस होंगे। लिहाजा जिस तरह से इमाम हुसैन का साथ देने वाले की कुछ शराइत थी, उन्होंने अपने आप को मनवाया, उन शराइत में साथ दिया और अपने अंदर वो सिफ़ात पैदा की कि जिसकी वजह से वो करबला में रह सके, जबकि कुछ लोग ऐसे भी थे जिनको इमाम ने बुलाया और इमाम का साथ नहीं दिया, ऐसे भी अफराद थे कि इमाम उनके दरवाज़े पे खेमे पर आए और कहा कि मेरे साथ चलो, तो उसने कहा कि मौला बात यह है कि मैं कूफा से निकला इसीलिए था कि ना मैं चाहता हूँ कि आपका साथ दूँ, ना मैं चाहता हूँ कि कूफियों का साथ दूँ, मैं इसीलिए बाहर निकला। अलबत्ता अगर आप चाहें तो मेरा ये घोड़ा है बड़ा तेज़ रफ़्तार, बड़ा ज़बरदस्त, ये आप ले जाइए, ये नेज़ा है ये भी बड़ा अच्छा है, ये भी आप ले जाइए, लेकिन माफ़ कीजिएगा मैं आपके साथ नहीं जा सकता। तो इमाम को जब ये चीज़ें देने, यानी मैं आपकी माली तौर पे मदद कर सकता हूँ, मादी तौर पे मदद कर सकता हूँ, आपको असलाह दे सकता हूँ, आपको घोड़ा भी दे सकता हूँ, लेकिन जिस्मानी तौर पर अगर आप साथ चाहते हैं तो वो मैं नहीं दे सकता। इमाम खड़े हुए हैं लेकिन एक आदमी साथ देने पे तैयार नहीं है, तो इमाम ने कहा कि अगर तुम मेरे साथ नहीं आते हो तो ना फिर तुम्हारा घोड़ा हमें दरकार है, ना फिर तुम्हारा नेज़ा हमें दरकार है। यानी दर हकीकत एक इंसान का साथ देना है, मादी वसाइल नहीं चाहिए, एक इंसान की ज़रूरत है जो इस बात को महसूस करे कि मुझे हक व बातिल में से किसका साथ देना है, हक कहाँ पर है और मैं किस तरह से हक का साथ दे सकता हूँ। तो जिस तरह से उस वक्त एक ग्रोह था इमाम की नुसरत के लिए, आने वाले वक्त में जब इमाम तशरीफ़ लाएंगे उस वक्त भी सब के सब उनकी हिमायत नहीं करेंगे, कुछ उनके मुखालिफ भी होंगे जिनसे जंग होगी, और जो हिमायत करने वाले होंगे वो भी एक ग्रोह होगा, एक दस्ता होगा, कुछ लोग होंगे जो उनकी हिमायत करेंगे, लेकिन उस हिमायत के लिए हमें वो सिफ़ात अपने अंदर पैदा करनी पड़ेंगी जिन सिफ़ात के ज़रिए से हम इमाम के लश्कर में शामिल हो सके। और यकीनन वो सिफ़ात ऐसी होनी चाहिए कि जो करीब करीब करबला वालों के अंदर सिफ़ात थी, उनके करीब करीब किसी न किसी मरहले पर पहुंचना पड़ेगा,
ताकि वो भी इमाम का साथ दे रहे थे, हम भी शायद इमाम के किसी लश्कर में अपना नाम लिखवा सकें, लेकिन इसके लिए अहम सिफात को हासिल करना पड़ेगा। एक सलवात पढ़ लीजिएगा मोहम्मद आलम पर। परवरदिगार आलम से दुआ करते हैं कि परवरदिगार आज सैयदुश्शुहदा की विलादत का दिन है और मोमिनीन इसमें इस खुशी के मौके पर हाज़िर हुए हैं। परवरदिगार जो लोग भी यहाँ पर मौजूद हैं और इस मोहब्बत में यहाँ पर आए हैं कि अहले बैत अतहार के हवाले से कुछ सुन सकें, परवरदिगार उन सब की नेक तौफीकात में मज़ीद इजाफ़ा फरमा। परवरदिगार तुझे वास्ता मोहम्मद व आले मोहम्मद का, खुसूसन मौला हुसैन का वास्ता, इस पुरा शौब दौर में तमाम मुहिबान अहले बैत आज़ादारान हुसैन की हिफाजत फरमा। परवरदिगार तुझे वास्ता मोहम्मद व आले मोहम्मद का, दुनिया भर में जहाँ कहीं मुसलमान परेशान हैं उन सब की परेशानियों को दूर फरमा, जहाँ कहीं मोमिनीन मुश्किलात में गिरफ़्तार हैं, खुसूसन इराक़ में बहुत मुश्किलात हैं, बहरीन में हैं, हिजाज़ के इलाक़ों में, हमारे अपने मुल्क में क्वेटा में ख़ास तौर पर और कराची में और दीगर इलाकों में भी आज़ादारान हुसैन मुश्किलात में गिरफ़्तार हैं, दुश्मन उनके ख़िलाफ़ साजिशों में मसरूफ़ है। परवरदिगार तमाम आज़ादारान हुसैन की जहाँ जहाँ भी हिफाजत फरमा। परवरदिगार उनके दुश्मनों को अगर काबिल हिदायत जल्द अज जल्द नीस्त व नाबूद फरमा। परवरदिगार दुश्मनों की तमाम साजिशों को नाकाम फरमा। परवरदिगार मौला हुसैन का वास्ता आज उनकी विलादत का दिन है, जिस तरह से आज रसूल पाक के घर में बीबी फातिमा के घर में खुशियाँ मनाई जा रही हैं, जो मोमिनीन मोमिनात बे औलाद हैं उनको औलाद सालेह अता फरमा। परवरदिगार तुझे वास्ता मोहम्मद व आले मोहम्मद का, जो बीमार हैं उन्हें शिफाए कामना नसीब फरमा, जो बेगुनाह असीर हैं जल्द रिहाई नसीब फरमा। परवरदिगार इमाम ज़माना के ज़ुहूर में तअजील फरमा, हमें उनके आवान व अंसार में शामिल होने की तौफीक अता फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। यहाँ हुक्म मिलता है कि शादी करो कि ये रोज़ी बढ़ाता है, तुम्हारा रिश्ता में हमें बद्दुआ ना दें, क्योंकि हमारी कोई गारंटी नहीं है, ज़मानत नहीं है, हम सिर्फ़ एक वास्ता हैं दरमियान में, क्योंकि ये कार खैर है, मगर मैं ये कह